बाहर आसमान से बरसती ये बेरहम बारिश और बादलों की गरज जैसे किसी आने वाले तूफान का पेश खैमा थी। इस वीरान और शिकस्ता हाल मकान की दीवारें बरसों से किसी की आहट को तरस रही थीं। वहां बैठी माइलो की उदास आंखें बता रही थीं कि तन्हाई का बोझ कितना भारी होता है। अंधेरे के एक कोने में जिंदगी अपनी बका की जंग लड़ रही थी। एक मासूम चूहा जिसके लिए ये रात आखिरी हो सकती थी। अचानक माइलो के कान खड़े हुए। फिजा में एक अजनबी खुशबू और डर की लहर दौड़ गई। गीले फर्श पर पड़ने वाला हर कदम मौत की दस्तक की तरह गूंज रहा था। चूहे ने डर के मारे अपनी आंखें मीच लीं। वो जानता था कि फरार का अब कोई रास्ता नहीं। शिकायत और भूख के बावजूद माइलो के कदम ठहर गए। एक शिकारी की फितरत पर हमदर्दी गालिब आ रही थी। जब उसने चूहे की जख्मी टांग देखी तो उसे अपना वो वक्त याद आया जब वो खुद भी बेबस थी। छत से गिरती पानी की हर बूंद जैसे वक्त की रफ्तार को आहिस्ता कर रही थी। इस नन्ही सी जान की आंखों में इल्तिजा थी, काश कोई मेरा दर्द समझ सके। माइलो को याद आया कि जब वो भूखी थी तो किसी ने उस पर भी रहम नहीं किया था। वो बनना चाहती थी जो उसे कभी न मिला। उसने निहायत नरमी से अपना बचा हुआ नवाला उसकी तरफ बढ़ा दिया। ये सिर्फ खाना नहीं, एक वादा था, तहफ़्फ़ुज़ का वादा। चूहे की हैरत की इंतहा न रही। दुश्मन के रूप में उसे एक मसीहा मिल गया था। इस भीगी हुई रात में दो अलग दुनियाओं के दरमियान दोस्ती का एक अनोखा रिश्ता इस्तवार हो गया। लेकिन सुकून ज्यादा देर न रहा। दरवाजे पर एक भारी साया लहराया। कोई आ रहा था। माइलो ने अपनी कमर झुकाई और एक घुर्राते हुए ढाल की तरह चूहे के आगे खड़ी हो गई। अब इसकी जान लेना आसान न था। वो भारी कदम पीछे हट गए और खामोशी ने दोबारा इस टूटे हुए घर को अपनी लपेट में ले लिया। चूहे ने सर उठाकर देखा। उसकी आंखों में आंसू थे, लेकिन इस बार वो खौफ के नहीं बल्कि शुक्रगुजारी के थे। जब सुबह की पहली किरण ने इस कमरे को रोशन किया तो दुनिया बदल चुकी थी। जहां नफरत होनी चाहिए थी वहां अब सिर्फ मोहब्बत बाकी थी।